RTX 5090 9950 X3D ROG Strix 870EE ये है दुनिया का सबसे पावरफुल कंज्यूमर पीसी। लगभग 5 लाख खर्चा कर दिया, बट अभी ये कंप्लीट नहीं है। मेरा Asus ROG Strix 870EE डेड ऑन अराइवल था, 2 दिन पहले रिप्लेस होकर आया है। फिर G-Skill RAM 128GB किट ने इश्यूज क्रिएट किए, तो पावर प्ले बिल्ड्स ने मुझे काम चलाने के लिए एक 64GB की रैम किट ऑफर की, और फाइनली इस सेटअप ने मेरे सारे स्ट्रेस टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं और अब मेरा एडिटिंग रिग रॉक सॉलिड है। जल्दी ही 128GB की रैम किट आने के बाद मेरा सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। जस्ट बिकॉज आपने पैसा खर्चा है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको कोई इश्यूज नहीं होंगे। मुझे लगता है इंडिया में सभी ब्रांड्स सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं ऑन पर्पस।